Hey guys, welcome back to my channel Shweta Soni Vlogz. In my previous video, I showed you all how to wash utensils in dishwasher. You guys bombarded me with so many questions and queries which I'm going to take in today's video. सबसे पहले तो ये डिस्कस कर लेते हैं कि हमें डिशवॉशर क्यों परचेज करना चाहिए। कई सारी ऐसी जगह है जहाँ पे मेड इजीली अवेलेबल नहीं होती, या तो बहुत एक्सपेंसिव होती है, या फिर उनका काम हमें पसंद नहीं आता, या वो बहुत नखरे दिखाती है, या टाइम मैच नहीं होता, या कोई बैचलर है वो ऑफिस जाएगा या खाना बनाएगा या बर्तन धोएगा या कपड़े धोएगा कि क्या क्या करेगा, तो उन लोगों के लिए डिशवॉशर बेस्ट है। हम सबकी बाइयां जो सुबह सुबह 6-7 बजे आ जाती है उसको देख के हमें बड़ा अच्छा लगता है, पर वही बाई जब संडे के दिन सुबह 6 बजे आती है तो हमें बड़ा गुस्सा आता है, क्योंकि हमें एक ही दिन मिलता है जिस दिन हम लेट तक सो सकते हैं। तो या तो हम उसे संडे को आने के लिए मना कर देंगे और फिर बाद में खुद हाथ से बर्तन धोते रहेंगे, या अगर वो आ गई तो सुबह सुबह की अलार्म वो ही सेट करती है, धड़ल्ले से धड़ाधम बर्तन जो पटक पटक के धोती है, घर के सब लोगों को 6-7 बजे उठा देती है, संडे के दिन भी। इस वजह से डिशवॉशर परचेज करने से हमारा संडे का लेट तक सोने का प्लान जो है वो बहुत अच्छे से हो पाता है। हम हमारे कन्वीनियंसी के अकॉर्डिंग बर्तन वॉश कर सकते हैं। हमारी जो एक्सपेंसिव क्रॉकरीज होती है वो हम बाइयों को वॉश करने के लिए नहीं देते हैं। मैं तो नहीं देती, क्योंकि अगर उससे बाय चांस टूट गई तो पूरा सेट खराब हो जाएगा। और जब हम भी वॉश करते हैं तो बहुत केयरफुली वॉश करते हैं, पर फिर भी कई बारी वो टूट ही जाते हैं। ये प्रॉब्लम डिशवॉशर में बिल्कुल भी नहीं है। आप कैसी भी क्रॉकरी डिशवॉशर में डालें वो ब्रेक नहीं होने वाली है, बस वो डिशवॉशर सेफ होनी चाहिए। कई बार ये देखा गया है कि जिस दिन हमारे घर पे पार्टी है या गेट टुगेदर है या कोई फेस्टिवल है, जिस दिन बहुत सारी चीजें बनने वाली है, उस दिन बाई जरूर मना कर देती कि वो आज नहीं आने वाली। उस दिन हमें खाना बनाना बॉदर नहीं करता है, लेकिन जब खाने के बाद में इतने सारे बर्तन वॉश करने पड़ते हैं तो वो बहुत ज्यादा बॉदर करता है। तो उस टाइम के लिए डिश वॉशर बेस्ट है। हम जब बर्तन हाथ से वॉश करते हैं तब भी कई बार उनपे कहीं ना कहीं पे सोप रेसिड्यूज रह जाते हैं। ये चीज डिशवॉशर में बिल्कुल नहीं होती है, बिल्कुल भी सोप रेसिड्यूज नहीं रहते और एकदम चमचमाते बर्तन मिलते हैं। हमारे जो पुराने बर्तन होते हैं दादी नानी के टाइम के, उनपे जो ब्रिम्स होती है, एजेस होती है या कॉर्नर्स होते हैं, उन जगहों पे कई सारी डर्ट फंस जाती है, जो ग्रेजुअली डिशवॉशर में वॉश करते करते बिल्कुल साफ हो जाती है। डिश वॉशर बर्तन वॉश करते टाइम बिल्कुल भी आवाज नहीं करता है। इसमें ऐसे नहीं होता कि गड़गड़ गड़गड़ गोल गोल बर्तन घूमते जा रहे हैं, वॉश होते जा रहे हैं, इस तरह से नहीं होता। तो बिल्कुल भी आवाज नहीं होती और ना ही मशीन मूव करती है। तो रात को जब आप सोने जा रहे हो उस टाइम पे बर्तन लोड करके जाओ और सुबह जब उठोगे तो चमचमाते साफ सुथरे बर्तन मिलेंगे, दिन बन जाएगा। डिश वॉशर की कैपेसिटी काफी है, इसलिए इसमें एक साथ में कई सारे बर्तन वॉश करे जा सकते हैं। तो अगर आपको इकोनॉमिकली वर्क करना है तो आप दिन भर के बर्तन कलेक्ट करके रात में एक बार में भी वॉश कर सकते हैं। लॉकडाउन में तो डिश वॉशर मेरे लिए सेवियर रही है, क्योंकि खूब पकवान बनाए और खूब बर्तन धोए हैं। बाई तो आ नहीं रही थी, तो भगवान नहीं करे फिर से ऐसा कुछ हो जाता है तो डिशवॉशर पहले से लाके रख लें। एलजी के डिशवॉशर में ट्रबल शूटिंग गाइड है, जिसकी वजह से हम कई सारी चीजें सेल्फ करेक्ट कर सकते हैं। हमें छोटी मोटी चीजों के लिए मैकेनिक को बुलाने की जरूरत नहीं है और परेशान होने की भी जरूरत नहीं कि अरे मशीन में क्या हो गया, अब क्या करें। तो उसकी क्लिप मैं एंड में ऐड कर दूंगी। अब आ जाते हैं सबसे बड़ी क्वेश्चन पे, लाइट का बिल। ये क्वेश्चन मुझे कई सारे लोगों ने पूछा है कि डिशवॉशर का कितना लाइट बिल आता है। आपके घर पे जो पूरे दिन टीवी, फ्रिज, लाइट, पंखे, पता नहीं क्या क्या चलते रखते हैं, उसकी वजह से कितना बिल आया, कभी नोट किया? वॉशिंग मशीन चलती है, कितना बिल आता है पता है? नहीं पता ना। वैसे ही डिशवॉशर के चलने से हमारे बिल में कोई खास फर्क नहीं पड़ता, इसलिए वो हमें बॉदर नहीं करता है। लेकिन हाँ, अगर एसी चलता है तो हमें जरूर पता चलता है, क्योंकि बिल में बहुत ज्यादा डिफरेंस आ जाता है। तो उसी तरीके से हमारे डिशवॉशर का बिल जो है वो लाइट, पंखे, वॉशिंग मशीन जैसे है, एसी के जैसे नहीं है। इससे आपको पता चल गया होगा कि डिशवॉशर चलाने से कितना बिल आता है। पर फिर भी अगर कोई पर्टिकुलरली जानना चाहता है कि कितना बिल आता है, तो मुझे ये नहीं पता है, लेकिन मेरे प्रीवियस वीडियो पे किसी पर्सन ने कमेंट करके बताया था कि जो डिशवॉशर में सबसे लंबा साइकिल है, जो कि है 2 घंटे 55 मिनट का, उसमें मैंने कभी भी आज तक बर्तन वॉश नहीं करे इतने लंबे साइकिल में, पर उन पर्सन ने मुझे ये बताया कि 2 घंटे 55 मिनट में 1 यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करती है डिशवॉशर। 2 घंटे 55 मिनट की जो साइकिल है उसमें पानी 9 लीटर यूज आता है। इसका मतलब है कि जो हमारा वो आरओ होता है उसमें 12-15 लीटर पानी फिल हो जाता है, उससे भी कम पानी डिशवॉशर यूज करता है। और ये जो पानी यूज है वो आपकी जो कांता बाई है ना, उससे बहुत ही कम है। वो जो पूरे टाइम नल चालू रख के धड़ाधड़ पानी फैलाती है,
पूरा टंकी खाली कर देती है। कभी कैलकुलेट करो, पता चलेगा। अब आ जाते हैं डिटर्जेंट के खर्चे पर। तो मैंने ये नोट किया है, मेरे डिटर्जेंट का एक्सपेंस पर साइकिल 3 से 5 रुपए का है, अगर मैं सॉल्ट, डिटर्जेंट और रिंसिड यूज करती हूँ तो। अगर मैं टैबलेट यूज करती हूँ तो उसका 15 रुपए का खर्चा पर साइकिल आ जाता है। किसी ने मुझसे कहा कि डिशवॉशर बहुत ही एक्सपेंसिव है। जी हाँ, एक्सपेंसिव तो है, लेकिन हमारी बाई की सैलरी, दिवाली का बोनस, पूरे साल उसको खुश रखने के लिए हम उसे क्या क्या देते हैं, उसके नखरे सहन करते हैं, इन सब के सामने मुझे डिशवॉशर बहुत ही सस्ता लगता है। मेरी तो बहुत ही इकोनॉमिक डिशवॉशर है। आजकल तो पता नहीं कैसी कैसी आ गई है, वाईफाई लगी हुई, अंदर लाइट जलती है, बर्तन इतने सुंदर से दिखते हैं। वाईफाई की वजह से आपके फोन में नोटिफिकेशंस आ जाते हैं कि भाई है ना सॉल्ट खत्म हो गया है, वॉश साइकिल खत्म होने वाली है, और ये सारी पता नहीं किस किस तरह की, और लोग वो भी परचेज करते हैं। तो देख लो, बजट में आ रहा है तो ले लो, अच्छी चीज है, ले लेनी चाहिए। किसी ने मुझे ये क्वेश्चन भी पूछा था कि इसमें बहुत तरह के बर्तन तो हम वॉश भी नहीं कर सकते, जैसे कि आयरन हो गया, एल्यूमिनियम या नॉन स्टिक वगैरह वगैरह। तो क्या हमारे किचन के 95% बर्तन काहे के बने हुए हैं? स्टील के। इंडियन है ना हम लोग, हमारे पास स्टील के बर्तन है। स्टील के सारे बर्तन हम डिशवॉशर में धो सकते हैं। अब बचा एल्यूमिनियम का, तो होता क्या, एक आधी कढ़ाई होती होगी, कुकर होता होगा, तो एक कुकर धो लो। आजकल तो लोगों ने, कई सारों ने तो एल्यूमिनियम का कुकर रिप्लेस कर दिया स्टील से। वो अच्छा रहता है हेल्थ के लिए, इसलिए। और रह गई फिर एक कढ़ाई, कोई लोहे की एक आधी कढ़ाई होती है जो 10 दिन में यूज आती है, उसको एक दिन हाथ से धो लो। किसी लेडी ने मुझे कमेंट किया कि पहले बर्तनों में से लेफ्ट ओवर हटाओ, फिर उनको डिश वॉशर में जमाओ, इससे अच्छा तो हाथ से ही धो लो बर्तन। मैडम, आप तो सच्ची कहूँ, हाथ से ही धो लो, क्योंकि ये जो लेफ्ट ओवर हटाना और बर्तन को डिश वॉशर में सेट करने में 5 मिनट से ज्यादा नहीं लगते। लेकिन आप सारे बर्तन धोओगे ना, साबुन लगाओगे, पानी से धोगे, लेफ्ट ओवर हटाओगे, ब्ला ब्ला, उन सब में 30 से 45 मिनट जरूर लगते हैं, और खंडों में दर्द होता है वो अलग। एक मैडम ने कमेंट किया कि इसमें जले हुए बर्तन तो साफ ही नहीं होते। हाँ, नहीं होते। अगर आपने उसको बुरी तरह से जला दिया है, आप चढ़ा के टीवी देखने बैठ गए और पूरी तरह से जल गई है वो भगोनी, तो वो तो हमारे हाथ से भी हम एक बार में साफ नहीं कर सकते। उसको हम एक बार ही धोते हैं, साफ करते हैं, जितना होता है रख देते हैं कि अगली बारी और करेंगे और साफ हो जाएगी। तो वैसे ही डिश वॉशर है। अब इसकी कुछ कमियों की बात कर लेते हैं। ये एक मशीन है, इसकी कुछ लिमिटेशंस होती हैं। इसमें फंक्शन सेट है जिसके हिसाब से ये बर्तन वॉश करती है। ये सोचती नहीं है कि ये बर्तन इस तरह से गंदा है तो इसे हमें इस तरह से वॉश करना चाहिए। जैसे कि हमारे पास दिमाग है, हम उसको यूज करके बेस्ट तरीके से काम करने की कोशिश करते हैं, पर मशीन ऐसा नहीं करती, तो कुछ कमियां जरूर रह जाती है। इसे आप एक फैसिलिटी के जैसे यूज करें। ये एक मशीन है, ये कभी न कभी तो खराब होगी ही, तो हफ्ते में एक बार ही हाथ से बर्तन धो, ताकि आप इसके यूज टू ना हो जाओ। अगर आपके एरिया में बाई इजीली अवेलेबल है और इकोनॉमिकली मिल जाती है, तो फिर डिश वॉशर के लफड़े में मत पड़ो, फिर तो बाई रख लो, वो ज्यादा बढ़िया रहेगा। डिश वॉशर इलेक्ट्रिसिटी पे डिपेंड करती है, तो अगर आपके एरिया में इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम है, बार बार लाइट जाती है, तो उस जगह पे डिश वॉशर ना ले तो बेहतर है। डिश वॉशर में ना आंच के निशान साफ नहीं होते, वो जो बर्नर में से आग निकलती है उसकी वजह से जो चक्कर बन जाता है ना भगोनियों के नीचे, वो साफ नहीं होता। पता नहीं क्यों नहीं होता, शायद ये डिश वॉशर्स जो है फॉरेन टेक्नोलॉजी पे बनी हुई है और वहां पे हॉट प्लेट वाला सिस्टम होता है, तो उनके बर्तन काले नहीं होते, तो शायद इसलिए वो चीज साफ नहीं होती। लेट मी नाउ गिव यू ट्रबल शूटिंग गाइड। मशीन में कभी कभी कुछ ना कुछ ट्रबल्स भी हो जाती है जो यहाँ पर इंडिकेट करता है, और उसी के अकॉर्डिंग आप उसका सोल्यूशन भी कर सकते हैं। अगर चाइल्ड लॉक कर रखा है तो यहाँ पे CL मेंशन करा हुआ आएगा, जिससे पता चलता है कि चाइल्ड लॉक प्रोग्राम सिलेक्ट किया गया है। अगर यहाँ पे CD ऑप्शन आ रहा है, दैट मीन्स इट्स नॉर्मल कूलिंग डाउन साइकिल आफ्टर द वॉश साइकिल हैज एंडेड। जो मैंने बताया कि क्लीन ऑप्शन पे ब्लिंक करेगा, उस टाइम पे यहाँ पे CD ऑप्शन आ रहा होगा, दैट मीन्स मशीन इज कूलिंग डाउन एंड क्लीनिंग इटसेल्फ। देन इट ऑल्सो हैज OE ऑप्शन। OE अगर यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है O and E, दैट मीन्स कि जो आपका ड्रेन होज है उसमें कुछ ब्लॉकेज आ गया है, तो आपको उसको क्लीन करके वापस से स्टार्ट करना होगा। अगर इसमें IE ऑप्शन लिखा हुआ आ रहा है कि मशीन हैज IE प्रॉब्लम, दैट मीन्स कि वाटर इनलेट में कोई दिक्कत हो गई है, पानी नहीं आ रहा है या मशीन में कचरा आ गया है, तो उसको क्लीन करके आपको वाटर इनलेट को फिक्स करना होता है। एंड PF में होता है कि अगर यहाँ पे PF ऑप्शन लिखा हुआ आ रहा है, दैट मीन्स कि पावर डिस्ट्रप्शन है, आपके यहाँ पे लाइट में जो इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई है उसमें कुछ प्रॉब्लम आ रही है, तो आपको उसको फिक्स करना होता है। तो ये था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को,
और मिलते हैं अगली वीडियो में। टिल देन स्टे सेफ, स्टे हैप्पी, बाय बाय।